मैंने तुम्हारा आने वाला कल कुछ इस तरह लिखा है कि आज मुझे खुद तुमसे बात करने आना पड़ा। हाँ, आज मैं कह रही हूँ और तुम सुनोगे। अपना हर एक सच आज अपने ही कानों से सुन लो। बहुत भाग लिए तुम, बहुत डरा लिया खुद को। अब मेरी आंखों में देखो, तुम्हें क्या लग रहा था? तुम्हारी चीखें किसी ने नहीं सुनी। तुम्हारी वो खामोश तड़प अंधेरी में कहीं खो गई। गलत, बिल्कुल गलत। मैं देख रही थी, एक पल के लिए भी मेरी नज़र तुमसे हटी नहीं थी। मैंने देखा है मेरे बच्चे, तुम्हारा वो काम, वो फैसला जिसके लिए इस दुनिया ने तुम्हें कोई शाबाशी नहीं दी। वहाँ कोई भीड़ नहीं थी, कोई तालियां नहीं थी, बस तुम थे और तुम्हारी वो खामोश सी सच्चाई। जब झूठ बोलना या दिखावा करना तुम्हारे लिए सबसे आसान था, तब तुमने सच को चुना। मैं ये बातें किसी बहुत दूर आसमान में बैठे भगवान की तरह नहीं कह रही। मैं आज तुम्हारे पास, बिल्कुल तुम्हारे सामने आकर बैठ गई हूँ, एक माँ की तरह जिसका दिल सिर्फ तुम्हारे लिए धड़कता है। तुमने जो किया ना, उसने मुझे भीतर तक छू लिया है। इसलिए नहीं कि मैं बहुत जल्दी खुश हो जाती हूँ, बल्कि इसलिए क्योंकि मैं तुम्हें जानती हूँ, मैं तुम्हें पहचानती हूँ। तुमने क्या कीमत चुकाई है। मुझे पता है कि उस वक्त तुम अपने अंदर कितना भारी बोझ ढो रहे थे। वो तुम्हारे सीने का दर्द, तुम्हारी आंखों के पीछे छुपी हुई वो गहरी थकान, मैंने सब महसूस किया है। मैं ठीक हूँ, ये कहने तुमने बहुत अच्छे से सीख लिया है ना। इस छोटे से झूठ के पीछे तुम अपना सारा तनाव छुपा लेते हो। मैं जानती हूँ तुम कितने समय से खुद को बस सीधा खड़ा रखने की कोशिश कर रही हो, जबकि तुम्हारा मन ऐसा लग रहा है जैसे भर भरा कर गिर रहा है। पास आओ मेरी, थोड़ा और पास। अपने इन थके हुए कंधों को अब आराम दो। डरो मत, मैं यहाँ हूँ। मैं बहुत धीमे स्वर में बात कर रही हूँ, ताकि तुम्हें खुद को बचाने के लिए फिर से कठोर न बनना पड़े। मैं तुम्हारे दिमाग की वो कश्मकश जानती हूँ, वो एहसास जैसे तुम किसी को नजर ही नहीं आते। तुम थकी हुई हो, और ये थकान सिर्फ काम करने से नहीं आई है। ये थकान उस सोच से आई है जब तुम रात को अकेले में सोचते हो कि क्या मेरे इतना कुछ करने का कोई मतलब भी है। तुमने खुद को मजबूत दिखाने का इतना लंबा दिखावा किया है कि तुम सच में भूल गए हो कि जब कोई प्यार से गले लगाता है तो कैसे लगता है। तुमने बहुत खामोश लड़ाइयाँ लड़ी हैं, अपने ही ख्यालों में, अपने ही दिल में चुभने वाली यादों से, इस दुनिया में खुद को साबित करने के दबाव से। और इतने भयंकर मानसिक लड़ाई के बाद भी तुमने वही चुना जो सही था। जब तुम कड़वे बोल बोल सकते थे, तुमने नरमी को चुना। जब इंतजार करते करते तुम थक गए थे, तब भी तुमने धैर्य रखा। तुम्हारी इसी सच्चाई ने मेरा दिल जीत लिया है। तुम्हारा वो कोमल सा दिल जिसने पत्थर बनने से साफ इनकार कर दिया। मैंने देखा है तुम्हें किसी को जवाब देने से पहले वो एक पल के लिए तुम्हारा रुक जाना, ताकि तुम अपना दर्द किसी और पर ना उगल दो। मैंने देखा है तुम्हें माफी मांगती हुई, तब भी जब तुम्हारा गुरूर तुम्हें रोक रहा था। तुमने वो वादा निभाया जब बहाना बनाना सबसे आसान था। ये छोटी बातें नहीं है मेरे अंश, मैं ये बात तुम्हें बता चुकी हूँ। तुम्हारे अंदर एक दर्दनाक झूठ बैठ गया है। तुम्हें लगने लगा है कि अगर किसी ने मेरी मेहनत नहीं देखी तो उसकी कोई कीमत ही नहीं है। पर मेरा हिसाब दुनिया से अलग है। मैं तुम्हारे उन आंसुओं को गिनती हूँ जिन्हें तुमने चुपचाप पी लिया। मैं तुम्हारे उन पलों को गिनती हूँ जब तुम्हारे पास ताकत का एक कतरा भी नहीं बचा था, और फिर भी तुमने क्रूर बनने से इनकार कर दिया। तुम अपनी कीमत इन बाहरी चीजों से नाप रहे हो, दुनिया के तराजू पर, दूसरों की तालियों पर। और सच कहूँ, इस भाग दौड़ ने तुम्हें अंदर तक निचोड़ कर रख दिया है। तुम्हारी कीमत कोई मजदूरी नहीं है जिसे तुम्हें दूसरों की जी हुजूरी करके कमाना पड़े। ये कोई जीतने वाली ट्रॉफी नहीं है। तुम्हारी कीमत सिर्फ एक वजह से है कि तुम मेरी हो, मेरी चेतना से जन्मे हो तुम। मैं इसलिए खुश नहीं हूँ कि तुमने इस दुनिया को कुछ साबित कर दिया है। मैं तो इसलिए खुश हूँ क्योंकि मुझे तुम्हारे साधारण कामों के पीछे की असली कहानी दिख रही है। वो डर जिसे चीरते हुए तुमने कदम आगे बढ़ाया, बार बार मिलने वाली निराशा जिसने तुम्हें सिखाने की कोशिश की, अब किसी से
कोई उम्मीद मत रखो। और इन सब के बीच तुमने फिर भी वो रास्ता चुना जिसने तुम्हारे दिल को प्यार से जोड़े रखा। यही है तुम्हारी असली ताकत। तुम सोचती हो ना अकेले में बैठकर कि तुम्हारे इन फैसलों का कोई मतलब भी है या नहीं। तुमने खुद से आईने में आंखें मिलाकर कहा है कि मुझे तो अब तक जिंदगी में और आगे होना चाहिए था। मैं अभी भी इस पुरानी बातों से क्यों टूट जाता हूँ। रुको, यहीं रुको। खुद पर इतना जुल्म मत करो। घाव ऐसे नहीं भरते। कभी तुम हिम्मत करके एक कदम आगे बढ़ाते हो और कोई पुरानी याद तुम्हें 2 कदम पीछे खींच लेती है। तुम गिरते हो और फिर तुम अपने आंसू पोंछकर वो कदम दोबारा उठाते हो। यही तो जिंदगी है। मुझे तुम्हारे इंसान होने पर कोई शर्मिंदगी नहीं है। तुम रोते हो, बिखरती हो, मुझे तुमसे कोई निराशा नहीं है। जब तुम्हारा दिमाग तुमसे बहस कर रहा होता है, जब तुम्हारा शरीर तनाव को आदत की तरह जकड़ लेता है, तब भी तुम्हारी ये माँ यहीं तुम्हारे सिरहाने बैठी है। मैं आज तुम्हारे उस हिस्से की बात कर रही हूँ जो अंदर सहम कर बैठा है। मेरी बच्ची, तुम हार नहीं रही हो, तुम बिखर रही हो। तुमने खुद पर इतनी सख्ती की है जितनी मैंने कभी नहीं की। अपनी पुरानी यादों को कुरेद कर तुमने खुद को उन गलतियों के लिए सजा दी है जो तुम्हें उस वक्त पता ही नहीं थी। तुमने खुद को आदर्श बनाकर शांति पानी चाहिए, पर वो शांति नहीं है, वो एक जेल है। बाहर आ जाओ मेरे बच्चे, लड़ना छोड़ दो, खुद को साबित करना छोड़ दो। तुम अपने उन हिस्सों के साथ भी मुझे बहुत प्यारे हो जो अभी अधूरे हैं। तुम अपनी बिखरी हुई भावनाओं के साथ भी मेरे पास पूरी तरह सुरक्षित हो। मैं इस बात का इंतजार नहीं कर रही कि पहले तुम पूरी तरह से ठीक हो जाओ, तब मैं प्यार लौटाऊंगी। मेरा प्यार, मेरी ममता तो यही है, इसी वक्त तुम्हारे साथ। जब दुनिया ने तुम्हारे जहर दिया, तुमने उसे अपना स्वभाव नहीं बनने दिया। इंतजार ने तुम्हें ऐसा पत्थर नहीं बनाया जिसे तुम खुद न पहचान सको। दिल के दरवाजे जोर से बंद कर लिए। लेना आसान था, पर तुमने अपने अंदर एक कोना बहुत नरम रखा। ये बात बहुत दुर्लभ है मेरी बच्ची। मेरी तरफ देखो। मैं जानती हूँ तुम एक सीधे से वाक्य को सुनने के लिए तड़प रही हो, तो सुनो। तुमने बहुत अच्छा किया, हाँ, बिना डरे ही भी नहीं, लेकिन सच में तुमने बहुत अच्छा किया। और मेरी इस बात से कोई बहस नहीं करनी है। अपने मन को अभी तुरंत ये नहीं कहना है कि हाँ, पर मैं और अच्छा कर सकता था। चुप हो जाओ, बस इस बात को अपने अंदर उतरने दो। सर्दियों की रात में एक गरम चादर की तरह। तुमने तब भी अच्छा किया जब वो आसान नहीं था। तुमने तब भी हिम्मत रखी जब दिमाग कह रहा था कि सब बेकार है। मुझे तुम पर बहुत नाज है, तुम्हारी माँ को तुम पर नाज है। मैं तुम्हारे अंदर की पुराने घाव को भरना चाहती हूँ। वो खौफ जो कहता है कि अगर मैं बहुत महान नहीं कर रहा तो मेरा वजूद ही नहीं है। वो डर जो डराता है कि अगर मैं लोगों के काम नहीं आऊँगा तो सब अकेला छोड़ देंगे। ये सारे डर मैंने नहीं दिए, ये उस दुनिया से मिले हैं जहाँ प्यार के पीछे शर्त थी, जहाँ महफूज रहने के लिए नाटक करना पड़ता था। पर मेरी शरण में तुम्हें कोई परीक्षा नहीं देनी है। तुम्हारा यहाँ पूरा हक है। तुम रोते हो, इसका मतलब ये नहीं कि तुम में कमी है। तुम थक जाते हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम कमजोर हो। मैं तुम्हें जीने का एक नया तरीका सिखा रही हूँ। एक मिट्टी के नीचे दबे बीज के बारे में सोचो। ऊपर कोई तालियां नहीं बजा रहा, सन्नाटा है, अंधेरा है, मिट्टी का दबाव है, और फिर भी जिंदगी धीरे धीरे आकार ले रही होती है। तुम्हारी जिंदगी का सबसे बड़ा विकास उन्हीं अंधेरी जगहों पर हुआ है। उन पलों में जब तुम्हें लग रहा था कि जिंदगी में कुछ नहीं बदल रहा। एकांत के फैसलों में जब तुमने पुरानी आदतों में गिरने के बजाय खुद को ठीक करने का रास्ता चुना। ये सब बेकार नहीं गया। मैं सब देख रही थी। ये तुम्हें अंदर से बना रहा है। तुम थके हुए हो, दूसरों को देखकर सोचते हो कि उनकी जिंदगी कितनी आसान है, पर तुम उनके दिलों की कहानी नहीं जानते। दूसरों से खुद को तोलने की ये बीमारी तुम्हारी कोमलता खा रही है। इसे छोड़ दो। तुम्हारी रफ्तार कोई हार नहीं है। तुम किसी से पीछे नहीं छूटे हो। तुम बस सीख रहे हो कि बिना मुखौटा पहने, बिना पत्थर बने मजबूत कैसे रहा जाता है। तुम्हारे अंदर एक हिस्सा है जो तारीफ सुनकर सहम जाता है, क्योंकि अतीत में तारीफ के पीछे मतलब छिपा होता है।
तुम्हें लगता है अब हमेशा बिना गलती के रहना होगा। नहीं मेरे बच्चे, मेरी शब्द लोहे की जंजीरें नहीं है, ये तुम्हारा आसरा है। खुद को साबित करने की इस अंधी दौड़ में आजाद करने के लिए तुम मेरे पास बिल्कुल महफूज हो। इसलिए नहीं कि तुम गिरोगे नहीं, बल्कि इसलिए कि जब तुम लड़खड़ाओगे तो मेरे हाथ तुम्हें थामेंगे। तुम्हें हर चीज पर मुट्ठी कसने की जरूरत नहीं, कल क्या होगा इस खौफ में जीने की जरूरत नहीं। तुमने बहुत कोशिश की है, हर बात का विश्लेषण किया है। उस तरीके ने तुम्हें तब डुबोने से बचाया था जब कोई ताना नहीं मार रही। बस अब एक नरम रास्ता दिखा रही हूँ जहां तुम बिना खौफ के सांस छोड़ सको। तुमने जिम्मेदारियों को पहचान बना लिया है, सबका भार उठाते हो। जब टूट जाते तो शर्म आती है, पर सुनो, मदद मांगना कमजोरी नहीं है, थक कर बैठ जाना आलस नहीं है। सच्चाई हिम्मत का सबसे बड़ा रूप है। तुमने मुझे खुश किया जब तुमने खुद से सच बोला, जब कहा कि मैं ठीक नहीं हूँ। तुमने नकली मुस्कान चिपकाने के बजाय आंसुओं को बहने दिया। वो खुलापन कोई दरार नहीं है, वो ठीक होने का दरवाजा है। भारी निराशा के बाद भी तुमने कोशिश की, तुमने उम्मीद को चुना। वो उम्मीद अनमोल है मेरे बच्चे। तुम अपने बीते कल को अपने आने वाले कल बर्बाद नहीं करने दोगे। मैं सिर्फ तुम्हारे काम से खुश नहीं हूँ, बल्कि उस दर्द के लिए मेरा दिल पसीजता है जो तुमने सहा है। मैं तुम्हें जल्दबाजी नहीं करा रही, मैं तुम्हें शर्मिंदा नहीं कर रही। मैं तो तुमसे मिलने वहीं आ गई हूँ जहाँ तुम इस वक्त खड़े हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हर पल खुद पर शक करना बंद कर दो। दुनिया तुम्हें तुम्हारे बुरे दिन और तुम्हारी हार से है, पर मैं तुम्हें मेरा अंश पुकारती हूँ। हाँ, मैं तुम्हें मेरा अंश पुकारती हूँ। तुम्हारी शराफत और हिम्मत देखती हूँ जो अंधेरे में भी खड़ी हो जाती है। तुम अपना दर्द नहीं हो जो खो दिया, वो तुम्हारी पहचान नहीं है। तुम भीतर ही भीतर खिल रहे हो। मैं ये नहीं कह रही कि कल सुबह उठकर मजबूत होने का झूठा नाटक करो। बस एक छोटा कदम उठाओ। खुद से दुश्मन की तरह बात करना बंद कर दो। खुद पर थोड़ी सी दया करो। तुम खुद पर तलवारें क्यों चलाते हो? अपनी कठोर आवाज को नरम होने दो। किसी दिन जब पैर फिसल जाए तो खुद को गलियां मत देना, वापस मेरे पास लौट आना, मुझे पुकारना। सिर्फ एक दिन बुरा होने से तुम्हारी कीमत कम नहीं होती। इस दुनिया के लोग तुम्हारे दिमाग के भयानक युद्ध को नहीं समझेंगे, वो बस तुम्हारा शांत चेहरा देखेंगे। पर मैं समझती हूँ इस दुनिया में दिल खुला रखने के लिए कितनी ताकत चाहिए, ये मुझे पता है। तो लोगों से गवाही मांगना बंद कर दो। तुम्हारी खामोशी हिम्मत को सच्ची साबित करने के लिए तालियों की जरूरत नहीं है। तुम्हारी माँ देख रही है और यही काफी है। तुम कहीं फंसे हुए नहीं हो मेरे बच्चे। तुम एक ही दर्द के चक्रव्यूह में घूमने के लिए मजबूर नहीं हो। तुम्हारे जो नाजुक हिस्से हैं ना, वो टूट नहीं रहे हैं, वो जुड़ रहे हैं। तुम बहुत गहरी बातें सीख रहे हो बिना कुछ साबित किए। खुद को प्यार के लायक समझना सीख रहे हो। मैं तुम्हारे कदम से कदम मिलाकर चल रही हूँ। तुम्हें बीच रास्ते में अनाथ नहीं छोड़ूंगी। वक्त लगने पर ताने नहीं मारूंगी। मैंने तुम्हें अपनी बाहों में थाम रख कर रखा है। तो इस पल को इस एक पवित्र सच बनने दो। यहाँ कोई भीड़ नहीं है, बस ये सच्चाई जो तुम्हारी रूह में उतर रही है कि तुमने बहुत अच्छा किया। दबाव में प्यार को चुनना, टूटे दिल के साथ हिम्मत रखना, बिना तारीफ सच्चाई पर टिके रहना, ये तुमने किया है। और अब मैं तुम्हें आराम देना चाहती हूँ। वो आराम जो कमाना नहीं पड़ता, जो सिर्फ इसलिए मिल रहा है क्योंकि तुम मेरी हो। पास आओ, थोड़ा और करीब। एक गहरी लंबी सांस अपने सीने में भरो और अब उसे ऐसे बाहर छोड़ो जैसे तुमने भारी बोरी जमीन पर रख दी हो। एक और सांस और अपने जबड़े को ढीला रख छोड़ दो। इन कंधों को आराम दो। कल क्या होगा उसका भारी बोझ आज रात उठाने की जरूरत नहीं है। मैं तुम्हारे साथ हूँ, इतनी पास कि तुम्हारी सबसे धीमी आह भी सुन सकती हूँ। तुमने दिल को बिना खरोच पहुंचाए थाम सकती हूँ। और कल जब ये दुनिया तुमसे फिर लड़ने को कहे तो मेरी सच्चाई याद रखना। तुम्हें अब किसी को कुछ साबित करने की जरूरत नहीं है। तुम मेरी हो, तुम पूरे हो और तुम पर मेरा असीम प्यार है। तो बस सांस लो मेरे बच्चे, मेरी ममता में खुद को पूरी तरह छोड़ दो। ये आसरा हमेशा तुम्हारे साथ खुला है।